So we are solving a case. A 42-year-old man present to the emergency department because of the pain in his back around his umbilicus. The pain began 2 days ago after a long night of drinking at his favorite bar. He admits to the vomiting twice in the past several hours with only slight relief of his pain. His temperature is 38.3 degrees centigrade and pulse is 114 per minute. And blood pressure is 92/60. On physical examination, he appears anxious and leaning forward in the bed with knees bent. Abdominal examination notable for epigastric tenderness. What epigastric tenderness? Revealing laboratory finding include a white blood count of 15.2 mm per cube incubist, hemoglobin of 16.2 and serum amylase of 90. Increased extremely. So this is acute pancreatitis. So this is the acute pancreatitis, the inflammation of the pancreas. It is the inflammation of the pancreas due to the activation of the pancreatic enzymes. For example, premature activation of the trypsinogen into the trypsin. So this causes the autodigestion of the pancreas. So pancreatic enzymes cause the autodigestion of the pancreas and also the release of circulating cytokines in the blood may lead to the complications. The majority of the causes of the acute pancreatitis. Number one is alcoholism. And number two is gallstone. So the majority of the causes, causes for acute pancreatitis is alcoholism and gallstone. Other causes include number one, medication such as corticosteroids, and valproate, azathioprine. So these drugs can also cause acute pancreatitis. After that, hypercalcemia can also cause acute pancreatitis. Hypertriglyceridemia can also cause acute pancreatitis because elevated triglycerides are broken down to fatty acid, causing inflammation of the biliary tract and eminential pancreatitis. After that, endoscopic retrograde cholangiopancreatography. This is a procedure is also performed for the diagnosis of the pancreatic injury, but the endoscopic retrograde cholangiopancreatography can also cause injury to the pancreas, so can cause acute pancreatitis. So injury from ECP have just an asymptomatic increase in amylase, and only 2 to 8% of actually develop symptomatic pancreatitis. Okay, and after that, trauma and various viruses can also cause acute pancreatitis. So clinical presentation of a patient of acute pancreatitis is mid epigastric pain, and the pain is radiating towards the back. So the pain typically radiating straight throat to the back. So mid epigastric pain and radiating pain. Mid epigastric pain with radiating pain to the back. And also there is a mid epigastric tenderness. And after that, nausea, vomiting. So clinical presentation, the patient comes with a history of mid epigastric pain and the pain radiating to the back, tenderness, nausea and vomiting. After that, that pain sometimes can be extremely severe, so the pancreatitis can mimic many of the features of the septic shock, for example, fever, hypotension, respiratory distress syndrome, elevations of the white blood cell, and a ridged abdomen. After that, what is the diagnosis? There must be two of the following three features must be present for the diagnosis of the acute pancreatitis. Number one, acute onset of upper abdominal pain.
तो ये क्या है कि कोई भी चीज जो है ना दो फीचर प्रेजेंट होने चाहिए, जैसे हम किसको अक्यूट पैनक्रियाटाइटिस को क्या कर सकें, डायग्नोज कर सकें, जिसमें जो पहला है वो क्या है अक्यूट ऑनसेट ऑफ द अपर एब्डोमिनल पेन, और दूसरा जो क्या है अमाइलेज या लाइपेज जो 3 गुना अपने नॉर्मल लिमिट से ज्यादा हो जाए, अमाइलेज और लाइपेज 3 टाइम्स टू देयर अपर नॉर्मल लिमिट, ठीक है। और उसके अलावा एविडेंस ऑन इमेजिनिंग मीन्स अल्ट्रासाउंड वगैरह कर रहे हैं, अगर सीटी स्कैन कर रहे हैं तो वहाँ पे क्या आ जाए कोई भी एविडेंस आ जाए तो हम कहेंगे ये अक्यूट पैनक्रियाटिक आइटस है। जो इनिशियल टेस्ट होना चाहिए किसके लिए पैनक्रियाटाइटिस के लिए वो कौन सा है हमारा अमाइलेज एंड लाइपेस, इनिशियल टेस्ट शुड बी अमाइलेज और लाइपेस होना चाहिए हमारा इनिशियल टेस्ट फॉर पैनक्रियाटाइटिस, ठीक है। द इनिशियल टेस्ट रिमेन एज अमाइलेज एंड लाइपेस बट लाइपेस इज द मोर स्पेसिफिक टू द पैनक्रिया देन अमाइलेज, सो जो हमारा स्पेसिफिक टेस्ट है मोस्ट स्पेसिफिक टेस्ट फॉर पैनक्रियाटाइटिस फॉर अक्यूट पैनक्रियाटाइटिस इज लाइपेस, स्पेसिफिक मोर स्पेसिफिक टेस्ट फॉर पैनक्रियाटाइटिस इज लाइपेस, स्पेसिफिक टेस्ट इज लाइपेस, ठीक है। और उसके बाद सिटी स्कैन शुड नॉट बी गिवन रूटीनली ओनली इफ पेशेंट इज सीवियर लास्ट लॉन्गर देन 48 आवर्स, तो वैसे तो सिटी स्कैन नहीं देना चाहिए, सिटी स्कैन हम कब देंगे जब जो पेशेंट है ना जिसका जो पैनक्रियाटाइटिस है वो क्या है सीवियर है और लास्ट लॉन्गर देन 48 आवर्स, और 48 से ज़्यादा रिमेनिंग 48 आवर्स से ज़्यादा अगर पेन रहे, ठीक है, तो हम क्या करेंगे पेशेंट रहे तो हम क्या करेंगे फिर हम सीटी स्कैन करेंगे ताकि हम कॉम्प्लिकेशंस को देख सकें कौन से कॉम्प्लिकेशन हुए हैं, ठीक है। उसके बाद क्या होता है हाइपर ट्राइग्लाइसीमिया कैन गिव अ फॉल्सली नॉर्मल अमाइलेज एंड लाइपेस लेवल, और कभी कभी क्या होता है हाइपर ट्राइग्लाइसीमिया हो जाता है, ठीक है, तो उसकी वजह से वो क्या होगा अमाइलेज और लाइपेस के लेवल होंगे वो क्या होंगे नॉर्मल हो जाएंगे। तो हमें क्या करना है द मोस्ट एक्यूरेट टेस्ट टू डिटरमाइन द सीवियरिटी ऑफ द पैनक्रियाटाइटिस, अब वो कौन सा था मोर स्पेसिफिक टेस्ट, मगर ये क्या है मोस्ट एक्यूरेट टेस्ट जो है वो किसके लिए पैनक्रियाटाइटिस के लिए वो क्या है सीटी स्कैन है। To determine the severity of the pancreatitis is CT scan. The most accurate test to determine, which is more accurate than a sonogram for detecting the presence of inflammation, necrosis, steatosis, and abscess. So, क्या is most accurate किसके determination के लिए presence of inflammation, necrosis, steatosis, or abscess and ductal stones. उसके बाद APH score जो है is also used as स्टेटिफाइड अक्यूट पैनक्रियाटाइटिस, ठीक है, APH स्कोर इज ऑल्सो यूज टू स्टेटिफाई द अक्यूट पैनक्रियाटाइटिस। सो द सिंगल मोस्ट एक्यूरेट टेस्ट फॉर द डिटेक्शन ऑफ द बाइलरी एंड पैनक्रियाटिक डक्टल पैथोलॉजी, अगर हम क्या कर रहे हैं बाइलरी डक्ट और पैनक्रियाटिक डक्ट को अगर पैथोलॉजी उसको चेक कर रहे हैं तो जो सिंगल मोस्ट एक्यूरेट टेस्ट है किसके लिए डक्टस के लिए चेक करने के लिए तो वो कौन सा ERCP है। ERCP को एंडोस्कोपिक रेट्रोग्रेड कोल एनजियो पेनक्रियाटोग्राफी, एंडोस्कोपिक रेट्रोग्रेड कोल एनजियो पेनक्रियाटोग्राफी कहते हैं इसका फुल फॉर्म ये है, ठीक है। तो ये मोस्ट एक्यूरेट टेस्ट है किसके लिए बाइलरी एंड पेनक्रियाटिक डक्ट पैथोलॉजी मालूम करने के लिए। उसके बाद क्या है ट्रीटमेंट ऑफ द पेनक्रियाटाइटिस क्या है, अक्यूट पेनक्रियाटाइटिस की ट्रीटमेंट क्या है, तो पहले हम क्या करेंगे ट्रीट विद एग्रेसिव IV फ्लड, क्योंकि हाइपोटेंशन हो जाता है जो है ना, तो हम क्या करें IV फ्लड के साथ क्या करें उसे ट्रीट करेंगे और उसके अलावा बाउल रेस्ट देंगे एंड पेन मेडिकेशन उसे देंगे, जैसे हम पेन को डिक्रीज करें, ठीक है। पेन के लिए क्या यूज मॉर्फिन, एज इट डज नॉट कंस्ट्रिक्ट द स्फिंक्टर ऑफ ओडी, तो क्या यूज करो मॉर्फिन यूज करो क्योंकि ये स्फिंक्टर ऑफ ओडी को कंस्ट्रिक्ट नहीं करवाएगा। नेवर यूज मेप्राडीन, ठीक है, क्या मेप्राडाइन हमें यूज नहीं करना चाहिए, ठीक है। उसके बाद क्या है एग्रेसिव IV फ्लूइड आर द मोस्ट बेनिफिशियल इन द फर्स्ट 12 to 24 आवर्स, पहले जो 12 से 24 घंटे हैं उसके दरमियान हम क्या देंगे IV फ्लूइड्स देंगे, ठीक है, एंड मे बी हार्मफुल आफ्टर दैट टाइम, और उसके बाद मे बी वो हार्मफुल हो टू रिड्यूस आफ्टर 24 आवर्स, तो 24 आवर्स के बाद हम क्या करेंगे IV फ्लड्स को कम कर देंगे। IV फ्लड्स में हम कौन से देंगे लैक्टेट रिंगर इज प्रीफर्ड ओवर नॉर्मल सलाइन बेस्ड ऑन द क्लिनिकल डेटा, क्लिनिकल डेटा के हिसाब से जो लैक्टेटेड रिंगर्स हैं वो प्रीफर्ड होते हैं किसके जगह पे नॉर्मल सलाइन, ठीक है। उसके बाद रिज्यूम ओरल फीडिंग एज सून एज पेन एंड नोजा रिजोल्व, नो नीड टू वेट, जैसे ही जो है ना ओरल फीडिंग रिज्यूम कर लो जैसे ही पेन और नोजा जो है ना वो खत्म हो जाए, ठीक है। उसके बाद एडमिनिस्ट्रेट एंटीबायोटिक्स एंड
एडमिनिस्टर करने एंटीबायोटिक कब? ओनली इफ एविडेंस ऑफ इन्फेक्टेड नेक्रोसिस, अगर वहां पे कोई भी चांसेस नेक्रोसिस के हों तो हम क्या करेंगे, तो हम जो है ना एंटीबायोटिक्स जो है ना वो क्या करेंगे, प्रेफर करेंगे। डू नॉट गिव एंटीबायोटिक फॉर नेक्रोसिस विदाउट इन्फेक्शन बेस्ड ऑन द बायोप्सी। नेक्रोसिस जो बायोप्सी पे हमारा अगर नेक्रोसिस आता है तो हम क्या करेंगे, एंटीबायोटिक्स देंगे, वैसे हम एंटीबायोटिक नहीं देंगे। डू नॉट गिव एंटीबायोटिक्स, ठीक है। उसके बाद डू ईआरसीपी, ओनली डू ईआरसीपी, डू और ईआरसीपी क्या हुआ है, ये एंडोस्कोपिक रेट्रोग्रेड कोलेंजियोपेंट्रोग्राफी। डू ईआरसीपी ओनली इफ द असेंडिंग कोलोंकाइटिस आर नॉन रिजॉल्विंग बाइलरी ऑब्स्ट्रक्शन, इट अदरवाइज द वर्सन पेनक्रेटाइटिस, ओके। और जो है ना, क्योंकि ईआरसीपी तभी करो जब तुम्हें लग रहा है कि यहाँ पे असेंडिंग कोलाइटिस है या नॉन रिजॉल्विंग बाइलरी ऑब्स्ट्रक्शन है, वरना नहीं करना। क्योंकि हमने पहले भी पढ़ा है कि जो ईआरसीपी है, एंडोस्कोपिक रेट्रोग्रेड कोलेंजियोपेंक्रियाटोग्राफी जो है ना वो सीवियर करता है किसको, पेनक्रेटाइटिस को, ठीक है। उसके बाद सीवियर अक्यूट पेनक्रेटाइटिस दैट डज नॉट रिजॉल्व विद इन 72 आवर्स, वो सीवियर अक्यूट पेनक्रेटाइटिस जो 72 घंटों में सॉल्व नहीं होता है, ठीक है। गिव एंट्रल फीडिंग VINGTR नेजोजेजुनल फीडिंग, ठीक है, क्या देना है, एंट्रल फीडिंग और NGTR नेजोजेजुनल फ्लूइड देना है, नॉट टोटल पेरेंटल न्यूट्रिशन, नॉट टोटल पेरेंटल न्यूट्रिशन। उसके बाद डेटा शो दैट इंट्रल फीडिंग इंप्रूव्स मोर्टलिटी वर्सेस पेरेंट्रल, जो इंटरनल इंट्रल फीडिंग है वो क्या कर रहा है, मोर्टलिटी को इंप्रूव कर रहा है, ठीक है। डू नॉट कीप पेशेंट NPO आफ्टर 72 आवर्स, पेशेंट को NPO पे नहीं रखना 72 घंटों के बाद, एस दैट लीड्स टू द इंक्रीज रिस्क फॉर सेप्सिस एंड डेथ, क्या वो इंक्रीज करता है रिस्क इसके, सेप्सिस और डेथ के रिस्क जो है ना वो क्या करता है, इंक्रीज कर देता है। तो पेशेंट को किस पे नहीं रखो, NPO पे नहीं रखना। उसके बाद व्हेन पेनक्रियाटाइटिस इज सीवियर, एग्जांपल ग्रेटर देन 30% नेक्रोसिस विजिबल ऑन सीटी स्कैन, अगर पेनक्रियाटाइटिस जो है ना सीवियर है, ग्रेटर देन 30% नेक्रोसिस हुआ हो गया सीटी स्कैन पे, द रिस्क ऑफ इन्फेक्शन एंड हेमोरेजिक पेनक्रियाटाइट मार्कडली इंक्रीज, किसके, द रिस्क ऑफ इन्फेक्टेड एंड हेमोरेजिक पेनक्रियाटाइटिस के क्या हो जाते हैं, मार्कडली इंक्रीज हो जाते हैं, ठीक है। उसके बाद सीवियर नेक्रोसिस पार्टिकुलरली व्हेन देयर इज अ परसिस्टेंट फीवर, सीवियर नेक्रोसिस और सीवियर नेक्रोसिस तब जहाँ पे क्या हो, पार्टिकुलरली व्हेन देयर इज अ परसिस्टेंट फीवर, जब यहाँ पे परसिस्टेंट फीवर हो, ठीक है, इज आल्सो एन इंडिकेशन टू परफॉर्म अ परकीटोनियस न्यूडल बायोप्सी ऑफ द पेनक्रियास, ये अगर सीवियर नेक्रोसिस है पार्टिकुलरली, अगर फीवर जो परसिस्टेंट है तो हम क्या करेंगे, परकीटोनियस न्यूडल बायोप्सी करवाएंगे पेनक्रियास की। इफ द इन्फेक्शन ऑफ द पेनक्रियास accompanies the necrosis, imipenem and urgent surgical debridement are indicated, क्या करेंगे, अगर infection of the pancreas accompanies with necrosis तो हम imipenem देंगे, carbapenem, imipenem ये antibiotics है, and urgent surgical debridement should be are indicated। उसके बाद क्या है, एंटीबायोटिक शुड नॉट बी रूटीनली गिवन, एंटीबायोटिक जो है ना वो रूटीनली नहीं देने चाहिए फॉर पेनक्रियाटिक नेक्रोसिस, दे शुड बी रिजर्व फॉर दोज विद प्रूवन इन्फेक्शन, तो उनको हमने प्रिजर्व रखना है किसके लिए, अगर इन्फेक्शन प्रूव हो गया तो हम एंटीबायोटिक्स प्रोवाइड करेंगे, इसी वजह से एंटीबायोटिक शुड नॉट बी रूटीनली गिवन फॉर पेनक्रियाटिक नेक्रोसिस जब तक इन्फेक्शन प्रूव ना हो जाए। If the patient does not improve or deteriorate 7-10 days after presentation, अगर patient जो है ना 7-10 दिन के बाद भी अगर improve नहीं हो रहा है, perform CT guided fine needle aspiration, क्या करना है, perform करना है CT guided fine needle aspiration, okay। उसके बाद यहाँ पे एक जो है ना नोट लिखा हुआ है, other complications of the pancreatitis include number 1 ascites, प्लूरल इफ्यूजन एंड स्प्लेनिक वेन थ्रोम्बोसिस भी करवा सकता है, कौन, पेनक्रियाटाइटिस, अक्यूट पेनक्रियाटाइटिस साइटस का करवा सकता है, प्लूरल इफ्यूजन भी और उसके अलावा स्प्लेनिक वेन थ्रोम्बोसिस, और उसके अलावा एक ऊपर एक भी एक नोट लिखा हुआ है यहाँ पे भी कि ये दो साइन है पेनक्रियाटाइटिस के लिए, ये दो इंपॉर्टेंट साइन है जिसके लिए अक्यूट पेनक्रियाटाइटिस के लिए, ठीक है। तो उसमें क्या है, नंबर 1 जो है वो क्या है, क्यूलेन साइन में क्या होता है, ब्लू डिस्कलरेशन हो जाती है अम्बलिकस के अराउंड, ब्लू डिस्कलरेशन अराउंड द अम्बलिकस, तो ये आप देख सकते हो ये ब्लू डिस्कलरेशन अराउंड द अम्बलिकस अक्यूट पेनक्रियाटाइटिस को शो रहा है, और साइन का जो नाम है वो क्या है, क्यूलेन साइन, जो अक्यूट पेनक्रियाटाइटिस को शो कर रहा है, ब्लू डिस्कलरेशन अराउंड द अम्बलिकस। और जो दूसरा है वो कौन सा है,
Thunder sign, bluish purple discoloration of the phalanx. Bluish purple discoloration of the phalanx. ठीक है, किसी टिश्यू कैटाबोलिज्म ऑफ हेमोग्लोबिन HB की वजह से. ठीक है, तो ये हो गया ग्रे टर्नर साइन, ये बिल्लू. ये हो गया क्या, बिल्लू डिस्कलोरेशन. कौन सा था, बिल्लू डिस्कलोरेशन, बिलिश पर्पल डिस्कलोरेशन, बिल्यूश पर्पल डिस्कलोरेशन. तो ये आ गया बिल्यूश पर्पल डिस्कलोरेशन. ये साइन है किसके, AP के, एक्यूट पेनक्रियाटाइटिस के जो साइन है वो ये है किसके, AP के, एक्यूट पेनक्रियाटाइटिस के. ठीक है, और उसके बाद एक और पॉइंट यहाँ पे नोट में दिया हुआ है कि IV फ्लूइड इनटेक इन लार्ज इज मोस्ट इंपॉर्टेंट मैनेजमेंट ऑफ द एक्यूट पेनक्रियाटाइटिस. लार्ज वॉल्यूम IV फ्लूइड इनटेक इन लार्ज वॉल्यूम इज मोस्ट इंपॉर्टेंट मैनेजमेंट ऑफ द मैनेजमेंट ऑफ द एक्यूट पेनक्रियाटाइटिस. ये उन्हें इट मस्ट बी गिवन इन द फर्स्ट 12 to 24 hours, 12 और 24 घंटे के दरमियान देना है, इससे ज़्यादा नहीं देना है. ठीक है, तो ये हो गया हमारा एक्यूट पेनक्रियाटाइटिस. एक्यूट पेनक्रियाटाइटिस का क्या क्या पढ़ा है हमने, ट्रीटमेंट भी पढ़ा, अब हम कर जाएंगे केस स्टडी पे. तो अब केस स्टडी देखेंगे. ठीक है, तो यहाँ पे क्या है, पेन इज बैक अराउंड इज अम्बिलिकस पेन है, तो ये हो गया एक नंबर वन. नंबर टू, दूसरी क्या है, ड्रिंकिंग, लॉन्ग नाइट ऑफ ड्रिंकिंग. तो क्या एक्यूट पेनक्रियाटाइटिस में हमने पढ़ा था कि देर आर टू मेन काजेज ऑफ द एक्यूट पेनक्रियाटाइटिस, जिसमें कौन कौन से थे, एक अल्कोहल था और दूसरा क्या था, गाल स्टोन था. ठीक है, अल्कोहलिज्म एंड गाल स्टोन. ठीक है, तो यहाँ पे क्या है, अल्कोहल है. ठीक है, हिज फेवरेट बार, ही एडमिट्स टू वोमिटिंग ट्वाइस इन द पास्ट सेवरल आवर्स. तो जो है इसमें हिस्ट्री आ गई वोमिटिंग की, किस चीज़ की, वोमिटिंग की, इसके अलावा अल्कोहल ड्रिंकिंग की. ठीक है, और एक और आ गया जो क्या है, पेन. क्या है, पेन इन हिज बैक, पेन. ठीक है, और ये तीन तो हिस्ट्री आ गए. ठीक है, उसके बाद क्या है, विथ ओनली स्लाइट रिलीफ ऑन हिज पेन टेम्परेचर 38.3 फीवर आ गया. ठीक है, तो फीवर आ गया यहाँ पे, और फीवर के बाद पल्स 114 पर मिनट एंड ब्लड प्रेशर 92/60, ब्लड प्रेशर 92/60. तो यहाँ पे एक चीज हमने पढ़ी थी कि एक्सट्रीमली सीवियर पेनक्रियाटाइटिस कैन मिमिक द फीचर ऑफ सेप्टिक शॉक विद फीवर, हाइपोटेंशन. ठीक है, और उसके अलावा एलिवेशन ऑफ द वाइट ब्लड सेल काउंट एंड रिज्ड एब्डोमेन. ठीक है, तो आगे देखते हैं इसमें क्या है कि He appears anxious and leaning forward in the bed with his knees bent. Abdominal examination is notable for epigastric tenderness. क्या हो गया, तो epigastric tenderness आ गया. Number 4 क्या हो गया, epigastric tenderness. और उसके अलावा white blood cell count of 15.2 millimeter per cube. तो white blood cell को normal जो level होता है वो 4500-11000 होता है millimeter per millimeter cube. ठीक है, तो इसमें क्या है, white blood cell भी क्या है, raised है. ठीक है, और and serum amylase of 950, और serum amylase भी increased है. तो हमने ये करा था कि elevated serum amylase and lipase can show the pancreatitis, can show the acute pancreatitis. ठीक है, उसके बाद हमारे जो है ना history भी यहाँ पे, alcohol भी है इसमें. ठीक है, हिस्ट्री ऑफ अल्कोहल है, वोमिटिंग है, फीवर है, पेन, एब्डोमिनल पेन है. ठीक है, और उसके अलावा सीरम अमाइलेज भी एलिवेटेड है एंड वाइट ब्लड सेल भी एलिवेटेड है विथ हाइपोटेंशन विथ डिक्रीज ब्लड प्रेशर. तो ये शो करता है किसको, अक्यूट पेनक्रियाटिक, अक्यूट पेनक्रियाटाइटिस को.